मुझे है बहुत तेज खांसी। ये मेरी दोस्त मेरे लिए सिया कफ लेके आई थी, एकदम घटिया दवाई जिससे मेरी खांसी और बढ़ गई है। अब मेरे ऑफिस वाले मुझे बोलते हैं खांसती रहती है पूरा दिन। कोरोना नहीं है भाई, कोरोना नहीं होता, कोरोना एक्स्ट्रा नहीं है मुझे, मैंने टीके लगवा रखे हैं कुत्तों के। भाई एक बियर पीस सब सेट है। तू क्या देख रही है? खांसी करवा के मानेगी मुंह पे बैठी आके।